साल में एक दफा जाता था। आप जहाँ पर खड़े हैं वहाँ जाना मना था। आप किस वजह से खड़े हैं? ये जो टाइम खुदा की हुजूरी में आपका है, अनलिमिटेड टाइम है, ये खरीदा गया है। इट्स बीन परचेज्ड बाय द ब्लड ऑफ जीसस। आमीन। इसको आप ये ना समझे, हर वक्त तंग ना रहा करें यार ये क्या मैं फंसी गया हूँ इधर। ये टाइम बड़ा कीमती है, इसके लिए बड़ी हैवी पेमेंट हुई है, तब ये फ्री टाइम खुदा की प्रेजेंस में मिला। अभी मैंने नहीं लिया, आज तक कोई भी इतनी हैवी